तो गैस आप देख सकते हैं ये रिपोर्ट है, ये मेरा नाम है। और कल मैंने खून चेक कराया था और डॉक्टर ने बताया है कि मेरे खून में इन्फेक्शन है और TRC बताई, पता नहीं ऐसा ही कुछ बताया था। तो वो मेरी बहुत बढ़ गई हैं, जो फेफड़ों पे, जो छाती पे जो बलगम बनाता है वो, और टाइफाइड भी बताया है। तो उसकी दवा चल रही है, अभी तो दवा खा रही हूँ, लेकिन मुझे खांसी में कुछ आराम नहीं है। और देखते हैं, अभी तो कल दवाई ली थी, शाम को खाई थी दवा, लेकिन खांसी मुझे रात को फिर हुई है। फ़ोन करा मैंने डॉक्टर को, लेकिन फ़ोन उठाया नहीं है।